नमस्कार दोस्तों, बीजो नेचर लाइफ केयर में आपका स्वागत है। आज हम आपको अपनी कंपनी के कफ सिरप के बारे में बताएंगे, जिसका इस्तेमाल करके आप अपनी खांसी को नियंत्रित कर सकते हैं। यह मुख्यतः दारू हल्दी, मुलेठी, पिपली, अदरक, तुलसी आदि जड़ी बूटी द्वारा इस्तेमाल करके बनाया गया है। यह आपके फेफड़ों में मौजूद बलगम को हटाने के काम में आता है। यह मुख्यतः आयुर्वेदिक औषधि है। कृपया करके वीडियो ज़्यादा शेयर करें और इस चैनल को सब्सक्राइब करें। हमारे वीडियो आगे आते रहेंगे। कृपया करके अपना सपोर्ट हम पे बनाए रखिए। धन्यवाद। स्वस्थ रहें, मस्त रहें।